तो आज का सबसे बड़ा न्यूज़ तो न्यूज़ पे आज है क्या। तो आप लोग को जानने के लिए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो बीसीसीआई की तरफ से आज का न्यूज़ आ रहा है कि बीसीसीआई ने आज का मीटिंग था आज बीसीसीआई का, तो इसमें बोला गया है बीसीसीआई की तरफ से कि सूर्य कुमार यादव एंड पृथ्वी शॉ को ऐड किया जा रहा है स्क्वाड में इंग्लैंड के टूर का, क्योंकि शुभमन गिल और वाशिंगटन सुंदर को समय दिया गया था कि आज के तारीख के पहले उन लोगों को ठीक होना, बट वो लोग नहीं हो पाए। तो आज का वीडियो यहाँ पर ख़त्म करते, नेक्स्ट वीडियो